ଏବେ पाणीपाग विशेषज्ञ केन्द्र पक्षर आउ एक बड़ खबर सामने को आसी जहाँकि सूचना मिलूँ कुआड़े जीव संभाव्य बात्या ओडिशा उपरे कौन रहिबो प्रभाव जानतु कौन कहला पाणीपाग विभाग यही सबू जानिया पूर्व आपण मैंने यही वीडियो रे आपण मैंने संपूर्ण तथ्य पाइपर आपण मैंने आम वीडियो यदि गोटे लाइक करना ताले आम वीडियो गोटे लाइक करी आम चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन कर रखु। चलतु आम ए वीडियो पर नजर पकाइबा बंगोपसागर रे हेबाकु थिबा संभाव्य बात्यार गतिपथ कौन हेबो ता पर्यंत एपर्यंत सृष्टि होई नाही। भारतीय पाणीपाग विभागर आकलन अनुसार दक्षिण पूर्व बंगोपसागर रे 6 तारीख रे घूर्णबलय सृष्टि हुई 7 रे लघुचाप रूप नहीं पारे अधिक घूर्णीभूत हुई 9 सुधा बात्या रूप नहीं पारे। मे मासरे कहीं होउछि बात्या तेबे संभाव्य बात्या केउ आड़ को जीव यार तीव्रता कौन रहिबो से नहीं पर्यंत आईएमडी पक्षर आकलन करा जाई नाही। तेबे यह उपरे आईएमडी नियम जारी रखिछि। लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबा परे संभाव्य बात्यार गतिपथ नहीं सूचना दिया जिवो बोली आईएमडी पक्षर कुहा जाइछि। ओडिशा पाई मध्य ए जाई कौनसी पूर्वानुमान करा जाइनी। संभाव्य बात्या नहीं आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र सूचना देइछन्ति। बात्या कुआड़े जीव केते तीव्रता रहिबो पूर्वानुमान होइनी। लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होला परे प्रश्न सूचना देई पारिबु। ओडिशार एहार प्रभाव पड़िबा नहीं आमे एजाए किछि कहिनहु। लघुचाप सृष्टि होला परे एहार प्रभाव संपर्क कहिहेब। तेबे समुद्रिक गतिविधि पूर्वानुमान करिथिबा भारत सरकार को सूच्य आईएनसीओएलसी अनुसार संभाव्य बात्यार गतपथी म्यांमार आड़कू मुहाइब बोली आकलन कराइछि। अन्य पक्षे WLNDY.com मेडिकल अनुसार संभाव्य बात्या म्यांमार आड़कू गति करि पारे। सेपटे संभाव्य बात्या नहीं आईएमडी पक्षर एपर्यंत कौनसी पूर्वानुमान करायनि। आसंता 7 तारीख पर संभाव्य बात्यार गतिपथ कौन हेबो से संपर्क में जना पड़िबो बोली आईएमडी पक्षर कुहा जाइछि। एहीपरि संभाव्य बात्यार ओडिशा उपरे कौन प्रभाव रहिबो से संपर्क में मध्य कौनसी घोषणा करा जाय नाही।